हाय गाइस, वी आर गोइंग टू ट्राई दी चिकन अफगानी फ्रॉम लिशियस। तवा चढ़ा के इसमें 1 टीस्पून तेल डाला मैंने। फिर लिशियस का जो चिकन था उसको एक बोल में डाल के अच्छे से मिक्स करना है ताकि फ्लेवर्स गेट इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड। फिर प्लेस इट इन द पैन एंड देन इसको पलटना है राइट आफ्टर 2 to 3 मिनट्स। अच्छे से स्टर करो, इसमें पानी डालना है। फिर 5 मिनट्स के लिए ढक के रख दो। आफ्टर 5 मिनट्स यूर रेडी टू कुक, चिकन इज रेडी टू ईट। Okay, so the Afghani chicken is ready. It's the taste test. अब खा के बताती हूँ कैसा बना है। गरम है काफी। ये ऑब्वियसली अफगानी चिकन है तो इट इज वाइट। लेट्स होप फॉर द बेस्ट। The flavors are so well dissolved. It's delicious. Wow, मजा आ गया। It's very, very, very tasty. You should give it a try. Delicious Afghani chicken. A tick from my end.